मोदी जी, आप यहाँ देश को बिगड़ना क्यों चाहते हो? बेटा ऐसा बिल्कुल नहीं है, मैं देश को सुधार रहा हूँ। मोदी जी, इस देश को सुधार क्यों? इसको गरीबी क्यों ला रहे हो? बेटा सुधार के लिए पहले समस्या समझ जरूरी है, लेकिन गरीबी दूर करने के लिए प्रयास कर रहे हैं। सुधारिए ना मोदी जी, क्यों राजनीति खेलते रहते बिना मतलब? बिल्कुल बेटा, समझता हूँ, सुधारेंगे। हाँ प्लीज। मोदी जी, इंडिया में कुछ घटना होती है तो आप दूसरे कंट्री की भाग जाते हो? नहीं बेटा, ऐसा नहीं है। फिर क्यों? मैं सब समझाऊंगा। मोदी जी समझा ना। हाँ बेटा, देखो जिंदगी में सबसे इम्पोर्टेंट चीज है समझ। समझ गया। मोदी जी, ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट में अपना नाम लिख कर जाइए।